एक हरे भरे मैदान में एक सुंदर झील के निकट चूहों का एक चहल पहल भरा गांव बसा है। चूहे सौहार्दपूर्ण जीवन व्यतीत करते हैं। उनके छोटे घर मुलायम धरती में बने होते हैं। हर दिन हाथियों का एक शानदार कारवां मैदान के माध्यम से झील की ओर चलता है, अनजाने में चूहों के गांव को अपने विशाल पैरों से खतरे में डालता है। एक दिन चूहों में से सबसे साहसी ने हाथियों के राजा से अपना मार्ग बदलने और अपने गांव को विनाश से बचाने की याचना की। एक दिन विपत्ति आती है जब हाथी शिकारियों द्वारा पकड़ लिए जाते हैं। मजबूत जालों में फंसे वे व्यर्थ में संघर्ष करते हैं। हाथियों की विपत्ति के बारे में सुनकर चूहे घटनास्थल पर दौड़ पड़ते हैं। वे दृढ़ संकल्प के साथ रस्सियों को काटते हैं, हाथियों को मुक्त करते हैं। हाथियों के राजा चूहों की बहादुरी और दयालुता से गहरे प्रभावित, आकार से परे मित्रता के मूल्य को समझते हैं। एक नया बंधन बनता है, एक आपसी सम्मान और सुरक्षा का। इसके बाद हाथी झील तक जाने के लिए एक अलग मार्ग लेते हैं। चूहों के गांव की सुरक्षा सुनिश्चित करते हैं। मैदान में शांति और मित्रता का शासन है। इस कहानी से क्या सीख मिलती है? इस रूप कथा के माध्यम से हमें जीवन में मित्रता, साहस, सहानुभूति और समझदारी की महत्वपूर्ण शिक्षाएं प्राप्त होती हैं।